बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ भी हैं अल्लाह आपको खुशियाँ और सलामती दे, अल्लाह राज़ी हो, सदा खुश रहो, सलामत रहो, दुआ है हमारी। और माशाल्लाह भी लोग जारी है, आपकी मेहरबानी होगी, हमारी फॉलो हौसला अफजाई करनी है, आप लोगों को सपोर्ट करनी है। अल्लाह ताला आप लोगों से राज़ी हो, सदा खुश रहो, सलामत रहो, दुआ है हमारी जी। और बेगम को मैं कहता हूँ, इशारा करूँगा, इनसे ये दुआ करेगी, ये दुआ करो इनके लिए, सलाम सलाम, दुआ दुआ, अल्लाह खुशियाँ दे, सलामती दे, अल्लाह राज़ी हो। हमने ना इनके दाढ़ें लगवानी है, दाढ़ें ऊपर वाली नीचे वाली दोनों सेटों की नहीं है, यानी कि सेट की भी नहीं है, इधर वाली ऊपर वाली नीचे वाली दोनों नहीं है, इधर वाली भी ऊपर वाली नीचे ऊपर नीचे वाली दोनों नहीं है। बेचारी पता नहीं कैसे खाना खाती है, कैसे नहीं, अपनी तकलीफ बता नहीं सकती, बेज़बान है। और हम चाहते हैं इसका इलाज करवाएं। और मैंने इसकी मालूमात ली है जी। इसके जो दाढ़े उन्होंने बताए हैं, फ़ैनल 1 लाख रुपये बताया। वैसे मांगे तो उन्होंने 1,26,000 या 36,000 मांगे, बहरहाल जो भी है। उन्होंने जब हमारी सूरत देखी, सुनी, मेरी बेगम की मेरी सूरत देखी, उन्होंने कहा जी हम आपसे सिर्फ खर्चा लेंगे और कुछ नहीं लेंगे, लेकिन यह है कि लाइफ टाइम गारंटी होगी और बहुत अच्छी चीज़ लगा कर देंगे। ये नहीं होगा टाइम पास करने वाली चीज़ नहीं होगी, बहुत अच्छी चीज़ इंशाल्लाह आला किस्म के वो लगा कर देंगे, ताकि लाइफ टाइम ज़िंदगी में आपको कभी इस तरह का प्रॉब्लम ना आए इंशाल्लाह। ये तो कहा है उन्होंने, आगे अल्लाह बेहतर जानता है। बहरहाल 1 लाख रुपये उन्होंने मांगा है, अब देखें क्या होता है क्या नहीं, अल्लाह जानता है हमें। ये देखिए चारपाई को इसको अभी यानी कि ये टूट रही थी, फट रही थी, क्योंकि इसमें चोर ने काटा है। ये बेगम ने गांडे वगैरह लगा लेंगे, इसको रिकवर कर रही है ताकि ये ख़राब ना हो। ये अंदर पड़ी रहती है, देखिए इस पर सामान पड़ा रहता है। अभी इसने बाहर निकाला है, सफाई तो होती है हमारी हमेशा, लेकिन फिर भी यानी कि गाँव का माहौल है ना, जो गाँव का, कहीं ना कहीं से कुछ चूहा आ जाता है, बिल्ली पकड़ के ले जाती है, शिकार कर लेती है। इस तरह के नुकसान होते रहते हैं, लेकिन ऐसा कभी कभी, हर वक्त नहीं, दवाइयाँ भी लेते हैं, लेकिन ये ऐसा कभी कभी हुआ है, हर लम्हा नहीं। हाँ जी, हर महीने में, हर 2-4 दिन में नहीं। ये मुझे याद आता है, मेरे ख्याल में पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है, पहली दफ़ा तकरीबन। दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फजल से, अपनी रहमत से ये इंतज़ामत कर दे, ताकि मैं इनका दाढ़ें लगवा सकूँ। सामने वाले दांत भी कुछ लगने हैं, क्योंकि दांतों को भी कीड़ा वगैरह लगा हुआ है। अल्लाह इन्हें सेहत तंदुरुस्ती शिफा दे, अल्लाह सेहत तंदुरुस्ती शिफा दे। और आपसे इजाज़त भी चाहते हैं, इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, दुआ में याद रखना। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।